नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का। नमस्कार, प्रणाम। मैं हूँ गोविंदा। आप सब लोगों के आशीर्वाद और माँ बाप का आशीर्वाद और गुरु की कृपा की वजह से वो गोली लगी थी, पर वो निकाल दी गई है। मैं धन्यवाद देता हूँ यहाँ के डॉक्टर का। यही प्रार्थना करते हैं इनका तबीयत सही हो जाए, ठीक हो जाए, ये हम लोग का दुआ है। जी आप बताइए। भगवान से दुआ करते हैं उनके तबीयत ठीक हो जाए, वो अच्छे हो जाए। बिल्कुल सही होना चाहिए, ऊपर वाले दुआ है, हम दुआ करेंगे। एक अच्छे एक्टर हैं, हमारे लिए फेवरेट हीरो है, हम उनके लिए कोशिश करेंगे, ऊपर से दुआ करेंगे, भगवान भला करे।